of physics current electricity. Now the first topic of this unit is what is an electric current. But before discussing about an electric current, first we discuss one of the important term related to this unit is what is an electric charge. Before discussing the about the electric current, first we'll discuss what is an electric charge. Now, as you know the structure of an atom, atom is the smallest particle of matter which can't be exist in a free state. As we know the structure of an atom, atom consists of positively charged nucleus. Around that nucleus, protons and neutrons are exist, and around the nucleus, electrons revolve in a different concentric circles. So atom consists of three subatomic particle or three fundamental particle: electron, proton and neutron. So what is an electric charge? Electric charge is one of the fundamental property or one of the inherent property of one of the fundamental or one of the inherent property of particles or fundamental particles wherever they exist. वो fundamental particles जो exist करते हैं उनकी एक intrinsic या एक fundamental characteristic है electric charge. It is an inherent or intrinsic characteristic of fundamental particles of matter wherever they exist. Basically it represent either excess of electron or deficiency of electron. What an electric charge represent? An electric charge that represent either excess of electron or deficiency of electron. Why an electric charge represent this? Because as you know that whenever the system is neutral, it consists of equal amount of proton and equal amount of electron, means equal amount of positive charges and equal amount of negative charges. But whenever the system loses some electrons, it becomes positive charge. So positive charge have a deficiency of electron. So whenever the system have a deficiency of electron, it becomes positive charge. Deficiency of electron make the system positive charge. And whenever the system accept the electrons, if it accept some electron, so excess of electron makes the system negative charge. So how can we define an electric charge? It is fundamental characteristic of the particle which represent either excess of electron or deficiency of electron. Second characteristic, that it is a scalar quantity and its SI unit is coulomb. ये कैसी क्वांटिटी है? स्केलर क्वांटिटी है. स्केलर क्वांटिटी क्या होती है? दोज फिजिकल क्वांटिटीज विच रिक्वायर्ड ओनली मैग्निट्यूड फॉर देयर रिप्रेजेंटेशन. दोज फिजिकल क्वांटिटीज आर कॉल्ड स्केलर क्वांटिटी. तो इट इज अ स्केलर क्वांटिटी एंड इट्स SI यूनिट इज कूलम. सिंबल हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल सी से. किससे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल सी से. सो इलेक्ट्रिक चार्ज इज अ फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ द पार्टिकल्स वेयर एवर दे एग्जिस्ट विच रिप्रेजेंट आइदर एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन और डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन. इट इज अ स्केलर क्वांटिटी एंड इट्स SI यूनिट इज कूलम. नाउ वी डिस्कस सम इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एन इलेक्ट्रिक चार्ज. कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक हम एक दो कैरेक्टरिस्टिक्स डिस्कस करेंगे जो हमें लेटर ऑन कुछ टॉपिक्स में यूज आएंगी. So the first property about an electric charge, that similar charges repel each other, means like charges repel each other and unlike charges attracts each other. दो positive charge होंगे, दो negative charge होंगे, तो एक दूसरे को repel करेंगे.
एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे. सो सिमिलर चार्जेस रिपेल ईच अदर एंड अनसिमिलर चार्जेस. सो प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज. सो पहला प्रॉपर्टी है लाइक चार्जेस रिपेल ईच अदर एंड अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट्स ईच अदर. नाउ सेकेंड इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी अबाउट एन इलेक्ट्रिक चार्ज इज दैट इलेक्ट्रिक चार्ज इज ऑलवेज कंजर्व. जिस तरीके से हम जानते हैं कि मास इज ऑलवेज कंजर्व, सिमिलरली एनर्जी इज ऑलवेज कंजर्व, सिमिलरली इलेक्ट्रिक चार्ज इज ऑलवेज कंजर्व. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंजर्वेशन हियर, दैट पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस इज ऑलवेज क्रिएट और डिस्ट्रॉय इन अ पेयर नॉट आइसोलेटली. मतलब ना आप इंडिविजुअल पॉजिटिव चार्ज बना सकते हो ना इंडिविजुअल पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रॉय कर सकते हो. यदि आपको पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज फॉर्म करने हैं तो हमेशा पेयर में फॉर्म होंगे और पेयर में ही डिस्ट्रॉय होंगे. सो दैट इज द मीनिंग ऑफ कंजर्वेशन हियर, कि चार्जेस का प्रोडक्शन और एलिमिनेशन जो होगा वो पेयर में होगा. जैसे सपोज इफ यू मेक अ सिस्टम पॉजिटिव चार्ज बाय एक्सट्रैक्टिंग द इलेक्ट्रॉन. यदि किसी सिस्टम से आपने इलेक्ट्रॉन एक्सट्रैक्ट किए तो वो सिस्टम क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा. सो जैसे सिस्टम पॉजिटिव चार्ज हुआ, नाउ द एक्सट्रैक्टिंग इलेक्ट्रॉन इज एक्सेप्ट बाय द सराउंडिंग, देन द सराउंडिंग बिकम्स नेगेटिव चार्ज. तो आपने बनाया सिस्टम को पॉजिटिव चार्ज लेकिन सराउंडिंग बाय डिफॉल्ट नेगेटिव चार्ज हो गया. सो ऑलवेज पेयर ऑफ अपोजिट चार्जेस ऑलवेज क्रिएट और डिस्ट्रॉय इन अ पेयर. सो दैट इज द मीनिंग ऑफ कंजर्वेशन हियर. सो सेकंड प्रॉपर्टी इज इलेक्ट्रिक चार्ज इज ऑलवेज कंजर्व. नाउ द थर्ड प्रॉपर्टी दैट इज द वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, दैट इलेक्ट्रिक चार्ज इज ऑलवेज क्वांटाइज्ड. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्वांटाइजेशन हियर. क्वांटाइजेशन का मतलब क्या है, कि द टोटल चार्ज प्रेजेंट ऑन द बॉडी इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ द चार्ज प्रेजेंट ऑन वन इलेक्ट्रॉन. जैसे सपोज इफ आई एम सेइंग दैट एक सिस्टम है या एक ऑब्जेक्ट है, एक बॉडी है जिस पर टोटल चार्ज क्यू है. सो दैट इज द टोटल चार्ज प्रेजेंट ऑन द बॉडी. सो दैट टोटल चार्ज इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ द चार्ज प्रेजेंट ऑन इलेक्ट्रॉन. ई क्या है, चार्ज ऑफ एन इलेक्ट्रॉन एंड इट्स वैल्यू इज इक्वल टू 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. सो द टोटल चार्ज प्रेजेंट ऑन द बॉडी इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई. नाउ इसको और थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई करें. सपोज आपके पास, आई एम सेइंग दैट आपके पास 100 rupees है, बट दैट 100 rupees इज इन द फॉर्म ऑफ 1 rupee कॉइन विच इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ 1 rupee या स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ रूपी. मैंने आपको बोला कि आपके पास 100 rupees है लेकिन वो 100 rupees 1 rupee के फॉर्म में है, तो आपके पास टोटल कितने कॉइन्स हुए, 100 coins. The amount is collectively 100, but it is present in the form of discrete unit, smallest unit. तो किसी भी सिस्टम पर जो चार्ज होगा वो E का मल्टीपल होगा. 1E, 2E, 20E, ये N की वैल्यू जो होगी, that will be 1, 2, 3, up to infinite. So electric charge is always quantized. What is the quantization meaning here? The total charge present on the body is integral multiple of charge present on one electron. This is a smallest unit of an electric charge. Charge ka sabse smallest unit hota hai E. And that is equals to 1.6 × 10⁻¹⁹ coulomb. Ye sabse smallest hai. Isse smallest koi unit charge ka nahi hota hai. To kisi bhi system par jo charge hoga, wo E ka multiple hoga. So three important properties about an electric charge we have discussed here. First,
similar charges repel each other and unsimilar charges or unlike charges attract each other. Second property that we have discussed, that electric charge is always conserved, means production or generation or elimination of an electric charge is always take place in a pair, not separately or isolated. Third, an electric charge is always quantized, means the net charge present on the system is integral multiple of the charge present or a smallest unit of a charge. The charge present on the body is integral multiple of E. जैसे अब देखिए इसको मैं और थोड़ा सा डिटेल से इसको बताऊं कि सपोज इफ आई एम सेइंग दैट कि द चार्ज प्रेजेंट ऑन द बॉडी, जैसे मैंने चार्ज का यूनिट बोला कूलम, दैट चार्ज प्रेजेंट ऑन द बॉडी इज 1 कूलम, देन हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट ओवर दैट बॉडी, कैलकुलेट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट ओवर दैट ऑब्जेक्ट. कैसे कैलकुलेट करेंगे? नाउ q इज इक्वल टू n इनटू e, सो द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट ऑन दैट बॉडी इज इक्वल टू n एंड n इज इक्वल टू q बाय e. सो q का वैल्यू है 1 कूलम एंड e इज 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 19. सो द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू 1 अपॉन 1.6 10 टू द पावर माइनस 19, आपका ऊपर गया डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में, तो 10 टू द पावर 19 हो गया. सो इट विल बी नाउ 100 इनटू 10 टू द पावर 18, और ये जो 1.6 था इसको मैंने डेसिमल हटा गया 16 कर दिया, सो इट विल बी नाउ 100 बाय 16 इनटू 10 टू द पावर 18. सो दिस वैल्यू इज इक्वल्स टू n इज इक्वल्स टू 6.25 इनटू 10 टू द पावर 18 इलेक्ट्रॉन. So whenever the system consists of 1 coulomb charge, then that system consists of 6.25 into 10 to the power 18 electron. That much of electron occupied by that system, if the system consists of 1 coulomb of charge. So that is the meaning of quantization. कि किसी भी system पर जो charge होगा, वो E के multiple form में होगा. Is that clear? अब कुछ smaller units in electric charge की हमें use आएंगी. तो जैसे smaller units कौन कौन सी हैं? Another smaller unit of charge जो further और हमें use आएंगी, 1 milli coulomb. 1 milli coulomb is 10 to the power minus 3 coulomb and 1 micro coulomb, that is 10 to the power minus 6 coulomb. These are the smaller units of an electric charge. 1 milli coulomb, 10 to the power minus 3 coulomb, 1 micro coulomb is 10 to the power minus 6 coulomb. Is that clear? Now we discuss the first topic of this unit. Electric current. Now, what is an electric current? Electric current is equal to rate of flow of an electric charge, through any cross section of a conductor in a unit time. It is equal to rate of flow of an electric charge through any cross section of conductor in a unit time. जैसे आप normally conductor wire का cross section देखेंगे, तो उसका cross section कैसा होता है?
सर्कुलर क्रॉस सेक्शन रहता है, जैसे हमने एक वायर लिया, दिस इज योर कंडक्टर वायर. नाउ एज वी नो दैट कंडक्टर कंसिस्ट ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन एंड दीज फ्री इलेक्ट्रॉन मूव रेंडमली और ज़िगज़ैगली इन ईच एंड एवरी डायरेक्शन. ये इलेक्ट्रॉन जो है वो रेंडमली क्या कर रहे हैं, सिस्टम में अलग अलग डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं. सो हाउ कैन वी डिफाइन एन इलेक्ट्रिक करंट? इलेक्ट्रिक करंट इज रेट ऑफ फ्लो ऑफ एन इलेक्ट्रिक चार्ज. सपोज इफ आई एम टेकिंग एन इलेक्ट्रिक चार्ज इज क्यू एंड आई एम सेलेक्टिंग अ स्पेसिफिक क्रॉस सेक्शन ऑफ दिस कंडक्टर. एक स्पेसिफिक क्रॉस सेक्शन हमने सेलेक्ट किया कि इस क्रॉस सेक्शन से, इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन से एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम में कितना चार्ज फ्लो कर रहा है या ट्रेवर्स कर रहा है. सपोज इफ आई एम कंसिडरिंग दैट चार्ज इज क्रॉसिंग फ्रॉम दिस एरिया is Q and the time interval is T, then electric current I is equals to Q by T. So expression of an electric current is Q by T. It is flow of an electric charge per unit time. This is called an electric current. Now as we know that SI unit of charge is coulomb and the SI unit of time is second. So the SI unit of an electric current is coulomb per second or ampere. Ampere was the scientist which discovered this physical quantity. So on honor of this, the SI unit of an electric current is ampere or coulomb per second. And its symbol is capital A. तो इलेक्ट्रिक करंट का सिंबल क्या हो जाएगा, कैपिटल ए. इसकी ऐसा यूनिट क्या होगी, एम्पियर. नाउ व्हाट काइंड ऑफ क्वांटिटी इज दिस, इज दिस इलेक्ट्रिक करंट इज अ स्केलर और वेक्टर? एनीबॉडी, इज दिस इलेक्ट्रिक करंट इज अ स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी? Electric current is a scalar quantity. Why it is a scalar quantity? Because scalar के लिए हम normally क्या बोलते हैं कि वो quantity जिनके representation के लिए magnitude होता है उनको हम scalar बोलते हैं, जिनके लिए magnitude और direction दोनों होते हैं उनको vector बोलते हैं. लेकिन one of the important parameter about a quantity to be a vector that it must be follow the law of vector algebra. Normally ये जो point है वो आपको 11th standard में बताया जाता है कि vector quantity हमेशा vector algebra के law जो हैं वो follow करती है. जैसे vector algebra के जो law हैं वो आप already पहले भी lower standard में पढ़ चुके हैं, commutative, associative, distributive, these are the law of vector algebra. तो vector quantities जो हैं वो law of vector algebra follow करती हैं, जबकि स्केलर क्वांटिटीज जो होती हैं और नॉर्मली नॉर्मल जो एल्जेब्रिक ऑपरेशंस होती हैं, एल्जेब्रिक एडिशन, एल्जेब्रिक सबट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, उनको फॉलो करती है. अब इलेक्ट्रिक करंट आपकी स्केलर क्यों है, इसको हम एक एग्जांपल से मैं आपको क्लियर आउट करता हूं कि इट इज ऑलवेज फॉलो द सिंपल एल्जेब्रिक ऑपरेशन, नेवर ऑब्वे द लॉ ऑफ वेक्टर एल्जेब्रा. जैसे देखिए, इफ आई एम सेइंग कि दिस इज अ जंक्शन पॉइंट वेयर द थ्री ब्रांचेस आर मीटिंग. ये आपके तीन ब्रांचेस हैं, ए ओ, ओ बी एंड ओ सी. सपोज इस ब्रांच में आपकी करंट 5 एम्पियर है, इस ब्रांच में करंट आपकी 3 एम्पियर है, सो द नेट करंट इन द ब्रांच ओ सी इज सिंपली 8 एम्पियर. सिंपल आपका एल्जेब्रिक एडिशन हुआ, स्केलर एडिशन हुआ. यदि इस ब्रांच में 5 एम्पियर है, इस ब्रांच में 3 एम्पियर है, तो इस ब्रांच में सिंपली 8 एम्पियर होगा. बट यही सेम ऑपरेशन में किसी वेक्टर क्वांटिटी के लिए अप्लाई करूं, जैसे फॉर एग्जांपल इफ आई एम टेकिंग अ फोर्स, दिस इज अ 5 न्यूटन फोर्स इन दिस ब्रांच. इफ दिस फोर्स इज 3 न्यूटन, सो फोर्स मे नॉट बी 8 न्यूटन बिकॉज दैट फोर्स इज डिपेंड ऑन द एंगल इन बिटवीन दीज टू ब्रांचेस. इन दोनों ब्रांचेस के बीच का एंगल कितना है उसके ऊपर आपका ये फोर्स का मैग्नीट्यूड डिपेंड करेगा.
जबकि करंट में क्या हो रहा है, सिंपली आपकी ब्रांचेस में जो करंट है वो सिंपली एड ऑन हो रही है। दैट्स व्हाई इलेक्ट्रिक करंट इज अ स्केलर क्वांटिटी। इलेक्ट्रिक करंट के लिए हम डायरेक्शन डिफाइन करते हैं, मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी डिफाइन करेंगे, लेकिन इट इज अ स्केलर। व्हाई इट इज अ स्केलर? बिकॉज इट डजंट फॉलो द लॉ ऑफ वेक्टर अलजेब्रा। इज दैट क्लियर? तो इलेक्ट्रिक करंट इज अ स्केलर क्वांटिटी। नाउ व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ एन इलेक्ट्रिक करंट? सो डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इज इन अपोजिट डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। जिस डायरेक्शन में आपके इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे उसी डायरेक्शन में आपकी क्या करेगी, उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपकी क्या करेगी, करंट फ्लो करेगी। द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इज अपोजिट टू डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन। जिस डायरेक्शन में आपके इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में आपकी क्या करेगी, करंट फ्लो करेगी। सपोज यदि आपका एक पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन जो आपने लिया है, ठीक है, इस पर्टिकुलर क्रॉस सेक्शन में यदि इलेक्ट्रॉन के फ्लो होने की डायरेक्शन आपकी राइट टू लेफ्ट है, सो करंट इज फ्लोइंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। यदि आपके इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं राइट टू लेफ्ट, तो करंट हमेशा आपकी क्या फ्लो करेगी, लेफ्ट टू राइट। सो डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इज अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ एन इलेक्ट्रिक करंट। सो इलेक्ट्रिक करंट हमने क्या पढ़ा, रेट ऑफ फ्लो ऑफ एन इलेक्ट्रिक चार्ज, आई इज इक्वल टू क्यू बाय टी। नाउ एज वी नो दैट चार्ज इज अ इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई, तो क्यू की जगह आप ये भी प्लेस कर सकते हैं। सो टू एक्सप्रेशन ऑफ एन इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक करंट क्यू बाय टी। और नाउ एज वी नो दैट द एसआई यूनिट ऑफ करंट इज कूलम पर सेकेंड और एम्पियर। सो नाउ हाउ टू डिफाइन वन एम्पियर, जैसे क्वेश्चन आया डिफाइन वन एम्पियर, सो हाउ कैन वी डिफाइन वन एम्पियर? एज वी नो दैट आई इज इक्वल्स टू क्यू बाय टी इफ क्यू इज इक्वल्स टू वन कूलम एंड टाइम इज वन सेकेंड, देन करंट इज वन कूलम बाय वन सेकेंड, दैट इज वन एम्पियर। सो हाउ कैन वी डिफाइन वन एम्पियर करंट? दैट द करंट कॉन्स्टिट्यूट बाय अ कंडक्टर वायर इज वन एम्पियर इफ वन कूलम चार्ज इज पासिंग थ्रू एनी क्रॉस सेक्शन ऑफ कंडक्टर इन अ वन सेकेंड। हाउ कैन वी डिफाइन? A current constituted by a wire is said to be 1 ampere if 1 coulomb charge is passing through any cross section of conductor in 1 second, that the current constituted by that wire is 1 ampere. Is that clear? Now current, as we discussed, that current is Q by T, or as we know that charge is quantized, the charge is integral multiple of charge present on one electron, that is equals to n e by t. So now we will discuss some questions related to electric current. Now question, first question dekhiye, let's suppose that a wire constitute a 200 coulomb charge, or a 200 coulomb charge is passing through any cross section of conductor in a time 2 minutes, then calculate the current constituted by that wire. So now as we know that I is equal to Q by T, now charge is given, that is 200 coulomb. Now time is in given in minute, so first SI unit of time is second, so first you will convert the time into the second, that is 120 second. The yoga 2 into 1 sec, 2 into 60, that is 120. So divide, time is 120. So 200 divided by 120. So that is 10 by 6. That is 5 by 3. So the current constituted by wire is 5 by 3 ampere.
Is that clear? Now, next question. Suppose a conductor wire constitute a current of 3 ampere and that current is flowing through that wire for 5 minutes. Then calculate the amount of charge constituted by that wire and the number of electrons present in the wire. ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है, करंट दिया हुआ है और टाइम दिया हुआ है. नाउ यू हैव कैलकुलेट द चार्ज. नाउ एज यू नो दैट आई इज इक्वल टू क्यू बाय टी, सो क्यू इज इक्वल टू आई इंटू टी. नाउ आई आपको दे रखा टाइम मिनट में है, तो फर्स्ट विल कन्वर्ट द टाइम इनटू द सेकंड. टाइम का ऐसा यूनिट हमेशा सेकंड ही लेना है. सो 5 इनटू 60 सो दैट इज 300 सेकंड्स. सो क्यू इज इक्वल टू 3 इनटू 300 सो इट विल बी 900 कूलम. सो 900 कूलम चार्ज इज कंस्टिट्यूटेड बाय द वायर. नाउ यू हैव कैलकुलेट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन. नाउ एज यू नो दैट चार्ज इज क्वांटाइज्ड, सो क्यू इज इक्वल टू एन इनटू ई. So n is q by e. Now e is a charge present on one electron and its value is 1.6 into 10 to the power minus 19. So that is 900 divided by 1.6 into 10 to the power minus 19. It has 9000 ho gaya. So it will be 90 divided by 60 into 10 to the power 21. So 9 is 19 upar gaya, plus 19 ho gaya. Plus 19 aur ye 100 hai already hai. So 10 to the power 21. So it will be 90 by 60. For some scope, 2 seconds later, so that is 45 by 8 into 10 to the power 21. That much of electron constituted by the wire. Is that clear? Now, next question. Calculate the charge if number of electrons present in the conductor is 4 into 10 to the power 20. आपको क्या calculate करना है? Calculate the amount of charge present in the conductor wire if this conductor wire consists of that much of electron. यानी n की value आपको दे रखी है 4 into 10 to the power 20. Now as we know that q is equal to n into e, so charge is number of electron into charge of one electron. So that is 4 into 10 to the power 20. into E, that is 1.6 into 10 to the power minus 9. ये value by default आपको याद रखनी है. ये value 1.6 into 10 to the power minus 19 है. तो ये हो गया 1.6 into 4 into 10. तो ये plus का 20 है, minus का 19, so 10 is remaining. So it will be 16 into 4. So that is 64 coulomb. So that amount of charge is constituted by the wire. So that is all about the first topic, current. Electricity. In the next class, we will discuss the second topic of this unit, potential difference and electric tension. Thank you.